आपको कोल्ड है और आप एंटीबायोटिक्स लेते हैं तो ये गलत है और ये वीडियो आपके लिए होने वाली है। मैं डॉक्टर के वसीम, कंसल्टेंट फिजिशियन एसएम हॉस्पिटल। जो कॉमन कोल्ड है वो मोस्टली एक वायरल डिजीज है, वायरस की वजह से होती है। अगर आप इसमें एंटीबायोटिक का इस्तेमाल करते हैं तो ये आपको कोई भी फायदा नहीं पहुंचाएगी, साथ ही आपको कुछ नुकसान होने की संभावना होती है। जैसे कि अगर आप रेगुलर एंटीबायोटिक यूज करते हैं कॉमन कोल्ड में, तो इससे आपको एंटीबायोटिक का रेजिस्टेंस हो सकता है, जिससे आने वाले समय में अगर कल को आपको उस एंटीबायोटिक की जरूरत पड़ती है तो वो एंटीबायोटिक आपके ऊपर काम नहीं करेगी। अगर आपको कोल्ड होता है तो आप थोड़ा रेस्ट ले, गुनगुना पानी पिए, स्टीम ले, और अगर आपको दिक्कत परेशानी ज्यादा है तो डॉक्टर से जाके कंसल्ट करें। आपको अगर सर्दी खांसी है और आप ठीक नहीं हो रहे तो एसएम हॉस्पिटल में आपको प्रॉपर डायग्नोसिस और ट्रीटमेंट मिलता है। मिलते हैं अगली वीडियो।